नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका 360 राइड यूट्यूब चैनल पर। आज हमारे पास एक बाइक आई है स्प्लेंडर प्लस। इसमें है टाइमिंग चेन है जो काफ़ी नॉइज़ कर रही है, जैसा आप सुन सकते हैं। ये देखिए, आपको आवाज़ हो रही होगी टाइमिंग चेन की। तो आज हम इस चीज़ का सॉल्यूशन निकालेंगे कि इस चीज़ को कैसे ठीक करी जाए। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें जो एक स्पार्क प्लग के पास आपको एक नट दिख रहा होगा, हमें उसे लूज़ करना है ताकि जो हम हमारे जो टाइमिंग चेन है उस पर काम कर सकें। दूसरी साइड से नट को लूज़ करने के बाद अब हम बढ़ते हैं आगे, हमारे गियर के पास आते हैं। तो गियर के पास अगर आप नीचे की तरफ देखेंगे, आपको एक स्क्रू दिखाई देगा जो गियर को होल्ड रखता है। तो हमें क्या करना है, हमें स्क्रू को लूज़ करना है ताकि हम जो रिंग है जिसके अंदर मैग्नेट है, जब उसको हम खोलें तो हमें उसमें कोई दिक्कत ना आए। गियर को बाहर निकालने के बाद अब हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है वो है कि हमने यहाँ पे एक मैग्नेट कैंची को लिया है। मैग्नेट कैंची से हम क्या करेंगे, हम इस रिंग को बाहर होल्ड करेंगे और जो हमारी टाइमिंग चेन के अंदर दूसरे आगे की तरफ, जैसा आप देख सकते हैं वीडियो में, यहाँ पे दो नट लगे हुए हैं, हमें उन्हें लूज़ करना है। और सेम उसके बाद हम जो इस रिंग है उसको भी अंदर जो बीच में एक जो नट लगा हुआ है, हम उसको लूज़ करेंगे और उस जो रिंग है हमारी उसको बाहर निकालेंगे। काम करने से पहले एक चीज़ का मेक श्योर करें कि आपके पास जितने भी टूल्स हैं, जो रिक्वायर्ड टूल्स हैं, कोई भी चीज़ को असेंबल या डीअसेंबल करने के लिए, वो आपके जो रिक्वायर्ड टूल्स हैं आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल हो जाए। क्योंकि जैसा कि आप देख सकते हैं कि मुझे यहाँ पे काफ़ी टूल्स की नीड पड़ रही है एक रिंग को खोलने के लिए, और आगे मुझे काफ़ी और अलग अलग टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो हमें अब अगला स्टेप करना है, हमारा जो अगला स्टेप है वो है कि हमें जो मैग्नेट है उसको बाहर निकालना है। तो मैग्नेट को बाहर निकालने के लिए जैसे आप देख सकते हैं कि वीडियो में कि ऊपर एक स्क्रू लगा हुआ है, जस्ट बिल्कुल अपोजिट साइड इसके दूसरा स्क्रू लगा हुआ है। तो हम उन दोनों स्क्रू को लूज़ करेंगे और दोनों स्क्रू की बाहर निकाल लेंगे। दोनों स्क्रूज को लूज़ करने के बाद हमें जो करना है, हम एक स्क्रू ड्राइवर के हेल्प से हम यहाँ पे जो मैग्नेट है हमारा उसको बाहर की तरफ पुल कर रहे हैं। पुल करते वक्त एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि वो मैग्नेट के साथ जो वायर्स वगैरह जो लगी हुई हैं वो कहीं टूट ना जाए, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। तो मैग्नेट को निकालने के बाद हम देखते हैं कि इसमें एक्चुअली में दिक्कत क्या है। तो उससे पहले हम इसकी जो अंदर ट्यूब होती है उसको निकाल लेते हैं, क्योंकि ट्यूब कई बार कचरा आ जाता है तो नॉइज़ की दिक्कत आ सकती है टाइमिंग चेन में। तो उसके लिए हम नीचे से एक नट को लूज़ करेंगे और ट्यूब को निकाल लेंगे। ट्यूब को निकाल तो लिया है, लेकिन बट आप यहाँ पे देख नहीं सकते, अभी तो आपको दिखेगा नहीं कि यहाँ पे जो बड़ा वाला जो रोलर है हमारा वो मुझे कटा हुआ दिखाई दे रहा है। तो उस बड़े वाले रोलर को निकालते हैं पहले, ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे सके कि आखिर उसमें प्रॉब्लम क्या है। तो उसके लिए हम जो हमारे पास जो आगे की तरफ जो नट वगैरह है उसको लूज़ करेंगे ताकि हम इसको अच्छे से निकाल सके बाहर की तरफ। क्योंकि अब हमें जो हमारा बड़ा वाला रोलर है वो पूरा का पूरा चेंज करना होगा, उसके बाद ही जो इसमें नॉइज़ की जो दिक्कत आ रही है वो ठीक हो पाएगी। तो आप ये देख सकते हैं कि हमने रोलर निकाल लिया है। रोलर आपको दिख रहा होगा बिल्कुल कटा हुआ दिखाई दे रहा है। बाहर की तरफ जो टीथ वगैरह होते हैं रोलर के लिए, जो चेन के लिए रिक्वायरमेंट होते हैं, वो है नहीं। तो एक तरफ से पूरे टीथ कट चुके हैं, जिसकी वजह से जो हमारी जो टाइमिंग चेन थी उसमें नॉइज़ आ रहा था। तो इस पूरी किट को चेंज कर देते हैं ताकि जो हमारी जो नॉइज़ का इशू है वो ख़त्म हो सके। टाइमिंग जो हमारे पास जो रोलर था जो टूटा हुआ था, जिसके टीथ कटे हुए थे, उसकी किट को बदलने से पहले हमें क्या करना है, हमें पहले से अच्छे से पेट्रोल से क्लीन कर लेना है, ताकि जो भी डस्ट वगैरह या फिर जो भी कुछ कचरा वगैरह आ रखा था वो अच्छे से क्लीन हो जाए। तो जैसा आप देख रहे हैं, हम यहाँ पे पेट्रोल से और कपड़े की मदद से उसे अच्छे से क्लीन कर रहे हैं लगाने से पहले। उसके बाद हम नई किट लेंगे और नई किट से उसको रिप्लेस कर देंगे।
तो हमें क्या करना है, हमारे पास जो बड़ा रोलर था, जो हमारे पास इसके टीथ कटे हुए थे, ये हमारे पास नया रोलर हमने निकाल लिया है। नए रोलर में एक चीज़ का ज़रूर देख ली, जो हमारे ऊपर उसका जो नट है, तो जो उसकी थ्रेड्स वगैरह वो कटी हुई ना हो, कि जो नट है अच्छे से प्रॉपरली उसमें आ जा रहा हो, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। ये हमारे पास एक नई टाइमिंग चेन है और ये पूरा एक किट आता है, नए टाइमिंग चेन का, बड़े रोलर का और एक छोटे रोलर का। तो ये तीनों का है, हम तीनों को रिप्लेस कर देंगे नए से, और जो पुराने जो कटे हुए थे हमारे पास, उनको हम निकाल ही लिए हमने। अब जैसा आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से हम यहाँ पे वीडियो में जो टाइमिंग चेन है हमारे, इसको डाल रहे हैं, सेम उसी तरीके से आपको डालनी है। कि अगर आपने इस तरीके से, जैसे हमने इस साइड, एक साइड से आप देख सकते हैं हमने होल्ड कर रखा था चेन को, वो इसीलिए था कि अगर आपने उस चेन को दूसरी साइड से छोड़ दिया तो वो चेन है वो अलग सकती है, तो आपको दिक्कत आ सकती है। तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। और अगर आप जैसा हमने दिखा रखा है उस तरीके से उस चीज़ को फॉलो करेंगे, तो जो चेन है आपकी बड़े आराम से फिट हो जाएगी। टाइमिंग चेन को लगाने के बाद जो हमें काम करना है वो आप आगे करना है कि टाइमिंग चेन को लगाने के बाद हमें जो हमारा जो रिंग है जो हमने निकाला था, उसमें मार्किंग को देख के उसको वापस से फिर से दोबारा टाइट करना है। जिस प्रोसेस से हमने जो चीज़ निकाली थी, हमें सेम प्रोसेस रिपीट करके वो अब असेंबली करनी है। तो सबसे पहले जो हमने ट्यूब निकाली थी उसमें, और जो स्प्रिंग निकाली थी उसको अच्छे से पहले पेट्रोल से क्लीन वगैरह करके उसको दोबारा से लगा दें। और जो रिंग है उस पर एक मार्किंग होगी टी की, उस टी की मार्किंग को मिला के ही जब हमें जो बड़ा वाला जो हमारे पास रबड़ जो रिंग थी जिसके टिप टूटे हुए थे, जो हमें एक्सचेंज करनी है, उसको लगाएं। तो वो मार्किंग देख के एडजस्ट करें, ताकि जो आपको जो टाइमिंग चेन है वो अच्छे से काम कर सके। पूरी असेंबली करने के बाद जैसे जो भी पार्ट है आपका, जो आपने मैग्नेट निकाली थी, उसको भी एक बार अच्छे से पेट्रोल से क्लीन कर लें। और लास्ट में हर चीज़ की असेंबली के बाद आपका स्टार्ट करके देखेंगे तो जो आपकी बाइक में जो नॉइज़ है, जो टाइमिंग चेन की वजह से आ रही थी, वो नॉइज़ आपको नहीं दिखेगी। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब यहाँ पे हमारी जो असेंबली है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम एक बार बाइक को स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको, उसके बाद आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि पहले और बाद में क्या फ़र्क है बाइक में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारी बाइक स्टार्ट है अभी, और हमारी जो टाइमिंग चेन की जो नॉइज़ है, जो पहले आ रही थी काफ़ी ज़्यादा, वो अब उतनी नहीं आ रही है। तो चलिए, इसी के साथ वीडियो इतना ही था आज के लिए। चलिए इस वीडियो को एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।